हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज मैं सिखाने वाला हूँ जब कोई फ़ोन करे तो अपने नाम की रिंगटोन कैसे बजे। तो पहले मैंने एक वीडियो और डाला है जिसे आप जाकर देख लेना। उसमें मैंने गाना लगाना सिखाया था। जब कॉल करते हैं तो उसमें गाना बजता है, वो लगाना सिखाया था, जो आप मेरे चैनल पर जाकर देख लीजिए। तो आज मैं सिखाने वाला हूँ अपने ही नाम का गाना कैसे लगाए। पहले तो प्ले स्टोर पर जाकर एक ऐप सर्च कर लेना है जिसका नाम है माई जियो है। मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो आप डाउनलोड कर लेना। बाद में मैं चलता हूँ उस ऐप पर। तो ये रहा मेरा ऐप, इसे मैं खोल देता हूँ। इसे खोलने के बाद धीरे धीरे नीचे चलते हैं। नीचे जाने पर यहाँ पर लिखा हुआ है जियो टूल्स, इस पर क्लिक करेंगे। जब इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर लिखा होता है नाम जियो टूल, इस पर क्लिक करेंगे और अपने नाम का कोई भी जो अपना नाम है वो उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि कोई कभी पूरा नाम नहीं आता है, तो मैं आज शॉर्टकट में ही दिखाता हूँ मेरा नाम। चलो आप इस करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का गाना बजेगा। आपको आपकी कॉल का जवाब जल्दी मिलेगा, कृपया लाइन पर बने रहिए। जब इस तरह का गाना बजेगा तो ये यहाँ पर सेट नाम लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करके ये हमारा गाना सक्सेसफुली सेट। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर लेना। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच।